सहारे की जय, राजा रामचंद्र भगवान की जय, महाराज की जय, भगवान हरि की जय, भगवान की जय, पार्वती मैया की जय, माता की जय, काल भैरू की जय, सरकार की जय, भगवान मैया की जय, राजी महाराज की जय, रावण बिहारी लाल की जय, बाल कृष्ण लाल की जय, मैया की जय, गंगा मैया की जय, यमुना मैया की जय, देवताओं की जय, कृष्ण लाल की जय, दुर्गा मैया की जय, शंकरेश्वर भगवान की जय, काशी विश्वनाथ भगवान की जय, संजार की जय, जय सीताराम। स्तुति बोलो ना। श्याम
श्री लक्ष्मीपति सीतापति श्री राम लज्जा सबकी राखियो कारू के श्याम पान सुपारी लाई श्री सुगत भरपूर सब भक्तों की दर्शन देव भरपूर आओ सिंह तो प्रेम से हरे श्याम को ध्यान श्याम भक्त पावे सदा श्याम पावे मान श्री श्याम बोलो जय श्री श्याम काटू वाले बाबा जय श्री श्याम लीला घोड़ो लाल लगाम जिस पर बैठो बाबुर श्याम ओम श्री श्याम देवाय नमो नमः। आनंद बरस रयो मारा सावरिया को प्यारो प्यारो भाग्य आनंद बरस रयो मारा सावरिया को प्यारो प्यारो भाग्य आनंद बरस रयो अरे किनारे बाग में कोयल बोले किनारे बाग में कोयल बोले अनहद गिरे धुन अंदर डोले अनहद गिरे धुन अंदर डोले हरे यम होवे छठी सुर राग आनंद बरस रयो यम होवे छठी सुर राग आनंद बरस रयो सावरिया को प्यारो प्यारो भाग्य आनंद बरस रयो मारा सावरिया को प्यारो प्यारो भाग्य आनंद बरस रयो आए चरण कमल से कलम बनी है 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 नींबू से नारंगी बनी है नींबू से नारंगी बनी है अरे आयो आयो रे तो जीवन को सवाद आनंद बरस रयो आयो आयो रे जीवन को सवाद आनंद बरस रयो मारा सावरिया को प्यारो प्यारो भाग्य आनंद बरस रयो मारा सावरिया को प्यारो प्यारो भाग्य आनंद बरस रयो आज जीवन की खेती में बारी लगायो जीवन की खेती में बागी लगायो जीवन की खेती में बागी लगायो दयाल गंज से आनंद आयो दयाल गंज से आनंद आयो हरे आयो आयो रे रंगन धन आज आनंद बरस रयो सावरिया को प्यारो प्यारो भाग्य आनंद
मटकी में दैया जमायो, गोरी गोरी मटकी में दैया जमायो, गोरी गोरी मटकी में दैया जमायो, दैया जमायो राम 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 दैया जमायो, पानी न डालो एक बूंद रे दैया मोरा ले लो, पानी न डालो एक बूंद रे दैया मोरा ले लो, ले लो बिहारी ननी लाल रे दैया मोरा ले लो। बिहारी नंदीला। बोल श्यावर रामचंद्र की जय। सकिन सिकावन दीन सुनत मधुर परिणाम इते तै कछु कानन कीन कुटिल प्रबोधि कुबरी उतर न देहि दुसहिरिस रूखी मृगिन चितऊँ जनु बागिन भूखी व्याधि साधि जानि तिन त्यागी चली कहत मति मंद भागी राजु करत ये देह बिगोई कीन सियस जस कर न कोई यही विधि पुर नर नारी देहि कुचालई कोटिक गारी जरहि विषम जर लेहि उषासा कवन राम बिनु जीवन आशा विपुल वियोग प्रजा कुलानी जनु जल चर गन सुकत पानी अति विषाद बस लोग लोगाई गए मातु पई राम गोसाई मुख प्रसन्न चित चोगुन चाहू मिटा सोच जनी राखे राहू। इस प्रकार सखियों ने ऐसी सीख दी जो सुनने में मीठी और परिणाम में हितकारी थी, पर पुतला कुबरी की सिखाई पढ़ाई हुई कैकई ने इस पर जरा भी कान नहीं दिया। कैकई कोई उत्तर नहीं देती, वह दूसरे क्रोध के मारे रूखी दे मुरव्वत हो रही है, ऐसे देखती है मानो भूखी बागिन हरनियों को देख रही हो। तब सखियों ने रोग को असाध्य समझकर उसे छोड़ दिया। सब उसको मंद बुद्धि अभागनी कहते हुए चल दी। राज्य करते हुए इस कैकई को देव ने नष्ट कर दिया। इसने जैसा कुछ किया वैसा कोई भी न करेगा। नगर के सब स्त्री पुरुष इस प्रकार विलाप कर रहे हैं और उस कुचाली कैकई को करोड़ों गालियां दे रहे हैं। लोग विषम जोर भयानक दुख की आग से जल रहे हैं। लंबी सांसें लेते हुए वे कहते हैं कि श्री रामचंद्र जी के बिना जीने की कौन आशा करता है। महान वियोग की आशंका से प्रजा ऐसे व्याकुल हो गई है मानो पानी सूखने के समय जलचर जीवों का समुदाय व्याकुल हो। सभी पुरुष और स्त्रियां अत्यंत विषाद के वश हो रही है। स्वामी श्री रामचंद्र जी माता कौशल्या के पास गए। उनका मुख प्रसन्न है और चित्त में चौगुना चाव उत्साह है। यह सोच मिट गया है कि राजा कहीं रख न ले। श्री राम जी को राज तिलक की बात सुनकर विषाद हुआ था कि सब भाइयों को छोड़कर बड़े भाई मुझको ही राज तिलक क्यों होता है। अब माता कैकेयी की आज्ञा और पिता की मौन सम्मति पाकर वह सोच मिट गया है। नव गयंदु रघु वीर मनु राजवलान समान छूट जान बन गवन सुनी उर आनंदु अधिकान सियावर रामचंद्र की जय। रघुकुल तिलक जोरी दुआता मुदित मातु पदनागौ माता दीनी
आशीष लाई उरली ने भूषण बसन निछावर कीने बार बार मुख चुंबती माता नयन ने जल पुलकित गाता गोदरा की पुनि हृदय लगाए स्त्रीवत प्रेम रस पैद सुहाए प्रेम प्रमोद न कछु कहीं जाई रंक धनद पद बीजनु पाई सादर सुंदर बदन निहारी बोली मधुर बचन महतारी कहूँ तात जननी बलि हारी कभई लगन मुद मंगलकारी सुखत शील सुख शिव सुहाई जन्म लाभ कह अवध गाई देह की चाहत नर नारी सब अतियारत यही बात जिम चातक चातकी तृषित वृष्टि शरद ऋतु स्वाति सियावर रामचंद्र की जय। श्री रामचंद्र जी का मन नए पकड़े हाथी के समान और राज तिलक इस हाथी के बांधने की कांटेदार लोहे की बेड़ी के समान है। वन जाना है ये सुनकर अपने को बंधन से छूटा जानकर उनके हृदय में आनंद बढ़ गया है। रकुल तिलक श्री रामचंद्र जी ने दोनों हाथ जोड़कर आनंद के साथ माता के चरणों में सिर नवाया। माता ने आशीर्वाद दिया, अपने हृदय से लगा लिया और उन पर गहने तथा कपड़े न्यौछावर किए। माता बार बार श्री रामचंद्र जी का मुख चूम रही है, नेत्रों में प्रेम का जल भर आया है और सब अंग पुलकित हो गए हैं। श्री राम जी को अपनी गोद में बैठा कर फिर हृदय से लगा लिया। सुंदर स्तन प्रेम रस दूध बहाने लगे। उनका प्रेम और महान आनंद कुछ कहा नहीं जाता, मानो कंगाल ने कुबेर का पद पा लिया हो। बड़े आदर के साथ सुंदर मुख देखकर माता मधुर वचन बोली, हे तात, माता बलिहारी जाती है, कहो वो आनंद मंगलकारी लग्न कब है जो मेरे पुण्यशील और सुख की सुंदर सीमा है और जन्म लेने के लाभ की पूर्णतम अवधि है, तथा जिस लग्न को सभी स्त्री पुरुष अत्यंत व्याकुलता से इस प्रकार चाहते हैं जिस प्रकार प्यास से चातक और चात की शरद ऋतु के स्वाति नक्षत्र की वर्षा को चाहते हैं। तात जाऊं बलि बेगी नहाऊं जो मन भाऊ मदर कछु खाऊ पितु समीप तब जायूं भैया भाई बड़ी बार जाली बलि मैया मातु वचन सुनी अति अनुकूला जनु सने सुर तर के फूला सुख मकरंद ब्रे श्री मूला निरखि राम मनु बवरुन भूला धर्म दुरिन धर्म गति जानी कहे मातु सन अति मृदुबानी पिता दीन मोए कानन राजू जय सब भांति मोर बड़ काजू आय सुदेहि मुदित मन माता जय मुद मंगल कानन जाता जन स्नेह बस डर पसी भोरे आनदु अम्ब अनुग्रह तोरे। हे तात, मैं भलेया लेती हूँ, तुम जल्दी नहा लो और जो मन भावे कुछ मिठाई खा लो। भैया, तब पिता के पास जाना, बहुत देर हो गई है। माता बलिहारी जाती है। माता के अत्यंत अनुकूल वचन सुनकर जो मानो स्नेह रूपी
कल्प वृक्ष के फूल थे जो सुख रूपी मकरंद पुष्प रस से भरे थे और श्री राजलक्ष्मी के मूल थे। ऐसे वचन रूपी फूलों को देखकर श्री रामचंद्र जी का मन रूपी भौरा उन पर नहीं भूला। धर्म धुरीण श्री रामचंद्र जी ने धर्म की गति को जानकर माता से अत्यंत कोमल वाणी से कहा, हे माता, पिताजी ने मुझको वन का राज्य दिया है जहाँ सब प्रकार से मेरा बड़ा काम बनने वाला है। हे माता, तू प्रसन्न मन से मुझे आज्ञा दे जिससे मेरी वन यात्रा में आनंद मंगल हो। मेरे स्नेहवश भूल कर भी डरना नहीं। हे माता, तेरी कृपा से आनंद ही होगा। बरस 4-10 विपिन बसी कर पितु बचन प्रमाण। आए पाए पुनि देख हूँ मनुजन कर सिमलान। सिया रामचंद्र की जय। बचन विनीत मधुर रघुबर के सरसम लगे मातुर करके। सहमी सुखी सुनी शीतल बानी जिम जवास पर पावस पानी। कहीं न जाए कछु हृदय विषादु मनौ मृगी सुनी के हरिनादु। नयन सजल तन तर तर कापी माजई काई मीन जलु जनुमापी। धरि धीरज सुत बदन निहारी गद गद वचन कहती में तारी। तात पितई तुम प्राण पिहारे देख मुदित नित चरित तुम्हारे। राजू देनु कहूँ शुभ दिन सादा कहूँ जान बन कई अपराधा। तात सुनावहूँ मोहि निदानु को दिन कर कुल बयऊँ कृषानु। 14 वर्ष वन में रहकर पिताजी के वचन को प्रमाणित सत्य कर फिर लौटकर तेरे चरणों का दर्शन करूँगा। तू मन को मलान दुखी न कर। रघुकुल में सेठ श्री राम जी के ये बहुत ही नरम और मीठे वचन माता हृदय में बाण के समान लगे और कसकने लगे। उस शीतल वाणी को सुनकर कौशल्या वैसे ही सहम कर सूख गई जैसे प्रसाद का पानी पड़ने से जवासा सूख जाता है। हृदय का विषाद कुछ कहा नहीं जाता। मानो सिंह की गर्जना सुनकर हिरणी विकल हो गई हो। नेत्रों में जल भराया, शरीर थर थर कांपने लगा, मानो मछली माजा पहली वर्षा का फेन खाकर बदयवास हो गई हो। धीरज धरकर पुत्र का मुख देखकर माता गदगद वचन कहने लगी, हे तात, तुम तो पिता को प्राणों के समान प्रिय हो। तुम्हारे चरित्रों को देखकर वे नित्य प्रसन्न होते थे। राज्य देने के लिए उन्होंने ही शुभ दिन शोधवाया था, फिर अब किस अपराध से वन जाने को कहा। हे तात, मुझे इसका कारण सुनाओ। सूर्यवंश रूपी वन को जलाने के लिए अग्नि कौन हो गया। बोल श्याम रामचंद्र की। कथा विराम होते जाओ वीर हनुमान। पुनः पुनः कथा श्रवण आओ पवन की श्याम राम।